दोस्तों, मैं एक दुकानदार हूँ और इस सीज़न में अक्सर मुझे एलर्जी हो जाती थी, जिससे कि मुझे कंटिन्यूस छींकें आती थी, आंखों से पानी बहता था और मेरी हालत ये होती थी कि मैं दुकानदारी कर नहीं पाता था। लेकिन ये डॉक्टर नेचर का प्रोडक्ट वासमृत, जी हाँ, मैंने केवल रात को एक बार लिया, एक ढक्कन गुनगुने पानी में, और एक बार सुबह लिया। यकीन मानिए मुझे रात को नींद आ गई, एक छींक नहीं आई, कोई जुकाम नहीं, कोई एलर्जी नहीं। सुबह उठ के एक बार और लिया, नाउ आई एम कम्प्लीटली फाइन। ये ताकत है डॉक्टर नेचर के प्रोडक्ट्स में।